एक्सक्यूज मी, टाइम क्या हो रहा है? 12:35। अबे भोसड़ी के क्या बोल रहा है? 12:32। कोई नहीं 100 साल जिया। थैंक यू। हेलो, इधर देख तो लो। हेलो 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 हेलो। और हवाएं बन के ये पागल ही लगता है। बात अपने। मेरी एक बात सुनो, तुम मुझसे वादा करो कि तुम मेरे अलावा किसी और की तरफ आंख उठाकर नहीं देखोगे। तेरा प्यार मेरा। एक्सक्यूज मी मैम, ये यहाँ पे धोती कहाँ मिलेगी? धोती? मुझे नहीं पता यार एक्चुअली क्या मेरे दादाजी की धोती फट गई, तो उनके लिए मुझे धोती लेना थी। अरे तो भैया मुझसे क्यों पूछ रहे हो? अरे तो दीदी तुमने भी तो धोती पहनी है। देख के झुल्ली घेर में बुलाया न करे, हाय देख के झुल्ली घेर में बुलाया न करे, तेरी लत लगी जागी तड़पाया न करे, तेरी तेरी पतली कमर पे मटका भारी फूट जावेगा रे, थोड़ी हलवे हलवे चाल घुंघरू टूट जावेगा।